मोस्ट एक्सपेंसिव ओल्ड कार इन द वर्ल्ड 2020। दुनिया की सबसे पुरानी महंगी कार्स। नंबर 5 1915 रोल्स रॉयस पैंथम आईवी एस्टेट लैंडालुट्स, प्राइस 1.3 to 2.6 million। नंबर 4 1939 अल्फा रोमियो 8C2900B लुंगा स्पाइडर, प्राइस 19.8 million। नंबर 3 1936 बुगाटी टाइप 57 SC अटलांटिक, प्राइस 30 million। नंबर 2 1957 Ferrari 335S Spider Scalability, price 32.1 million। नंबर 1 1963 Ferrari 250 GTO, प्राइस 52 million। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट अपने दोस्तों के साथ शेयर और ऐसी जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।